जी आफत का मैं बोला सैलाबाद का मडी सामान बुढ़ते अब शेंगुड़ा रस्सियां वेला पहले दुकान हर कदर कप्ता मजबूरिया कसे शुरी कसे लगने हिच शे मर्द मारने बच्चा मच्चा शुरी भी संगा हिच शे में लगाना ना हुकूमत मदद थी देगा ना कसे ख्याल करेंगे बस मैं दुख से तकलीफ बस वेला हर कदर कप्तो लगनी हर का कप्ता ही दम है बरम शेमी सैलाबाद दुख है तकलीफ है माल सामान मामान दुरा में बुढ़ता चुक में पटसरा कप्तगा हो रहे पुआरा ने तरपाल ने तंबू नमी हिस्से में करनी मदना गवर्नमेंट मार मदद करना दुनिया का से मदद करना अल्लाह मदद कर भाई का परमिशन दुनिया